हाँ दोस्तों, ये दुकानदार सभी ग्राहकों को कैसे लूटता है। उनके बोरे में छेद करके आधे गेहूं को निकाल लेता है और चूना लगाता है। ये लड़का फोन पर बिजी। दुकानदार लड़के को कहता है कि तेरी गेहूं 30 किलो। लड़का तो कहता है मैं तो घर से 50 किलो लेकर आया था। लड़का ज्यादा बहस न करते हुए वापस चला जाता है और दूसरा ग्राहक आता है। उसके साथ भी यही करता है और वह कहता है कि हमें लूटा है और गेहूं निकालता है। आगे बढ़ने से पहले दोस्त रुक जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की इस शॉट में डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा आए। चोरी छुपे नजर रखते हैं और उसे रंगे हाथ पकड़ते हैं। उसके बाद उसकी खूब पिटाई करी जाती है।